अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये आज हमारे पास एक एलजी का टीवी आया है। ये देख सकते हैं जिसका आवाज़ का मसला है, आवाज़ बहुत कम है। इसको खोलते हैं फिर आपको चेक कराते हैं। दोस्तों इसके स्पीकर ख़राब थे, ये देख सकते हैं हमने इसके स्पीकर नए लगा दिए हैं। ये दोनों स्पीकर इसके ख़राब थे, हमने दोनों स्पीकर इसके नए लगा दिए हैं। ये देखें, ये स्पीकर दोनों फटे हुए थे इसके, एक ये वाला था और एक स्पीकर ये वाला था, दोनों ख़राब थे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।